ये देखिए, ये और तेज़, मतलब हवा में और भी तेज़ी है। ये देखिए, ये देखिए, ये अभी ऐसे ही 12 बजे तक ऐसे ही चलेगा। देखिए देखिए, ये देखिए देखिए, कितनी तेज़ हवा है, कितनी तेज़ हवा है, जितनी तेज़ हवा है उतनी तेज़ बारिश भी है यहाँ पे। ये देखिए, ये ऐसे ही 12 बजे तक चलेगा। अगर यहाँ पे इतनी तेज़ हवा है तो खुले मैदान में आप लोग समझ ही सकते हैं कितनी तेज़ हवा होगी। ये देखिए, यहाँ पर देखिए, यहाँ रास्ता ब्लॉक हो चुका है, यहाँ पर रास्ता ब्लॉक हो चुका है। आप हवा की आवाज़ भी सुन सकते हैं, कितनी तेज़ हवा है यहाँ पे। तो ये देखिए, ये रास्ता ब्लॉक हो चुका है, यहाँ पे रास्ता ब्लॉक हो चुका है। ये देखिए, ये तूफान आ चुका है, तूफान यास आ चुका है, अब लैंडफॉल हो चुका है। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, ये मतलब लैंडफॉल हो चुका है। देखिए